On this gorgeous day today, I am in South New Jersey, which is a suburb of Philadelphia. मैं हूँ अमृता और तुषार के घर. अमृता एजुकेशन में है और तुषार is a busy CPA. And in this house, they live with their gorgeous daughter, Alicia, who loves to play the piano. और अब मैं हूं अमृता और तुषार के साथ उनके घर पे इन द मिडल ऑफ माय प्लेग्राउंड द किचन एंड आई एम हियर टू आंसर द क्वेश्चन व्हाट्स फॉर डिनर इन दिस शो जिसका नाम है कवान किचन मेट. ऑलराइट, कैन आई ओपन दिस फ्रिज नाउ? प्लीज गो अहेड. एक्साइटेड. Alright, तुम्हारे घर में ये जो leftovers होते हैं, traditionally इतने बड़े-बड़े होते हैं? Oh no, because we had a party. Okay, but it looks so delicious. That's why I'm wondering. इतनी interesting दाल, इसका texture कितना बढ़िया है. I've never seen beets cooked like this ever. Are they beets really? They are beet and potato. It's beet and potato. Potato vegetable. What is this? This is corn poha. Corn poha. So it has real poha and she has added corn into it. Idea मेरा था. आइडिया आपका था, एग्जीक्यूशन उन्होंने किया. एक सवाल आपके लिए भी, आप कितने सिर्फ आइडियाज देते हैं कि हाथ पांव भी चलाते हैं? मैं कुछ नहीं करता है, सब ये मेरी वाइफ करती है. मैं सिर्फ टेस्ट करता हूँ. But we cook a lot also because we have guests over, we have relatives over, so it's a party house. You do have a biggish home, so I'm sure you do host a lot of dinners. Yeah. We do. Great. We do. ये मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है. I can guess it, but still I can't guess it. What is this? This is take a guess. First. शक्करकंदी. Yes. Sweet potato है ना, ये शक्करकंदी लग रही है मुझे. लेकिन इसको आपने boil किया है या fry किया है, ये भी समझ नहीं आ रहा है. So I first boiled it and then उसको saute कर दिया. And this is like a Bengali dish actually. The Bengalis eat it a lot. Right. And you are Bengali, right? I'm half Bengali. You are half Bengali and you are 100% Gujarati. New Jersey में रहते हो, you have to live up to the sentiment. बात सही है, पहले पंजाबी थे, अब गुजराती हो. अच्छा, तो आप पूरे गुजराती हैं और आप आधी बंगाली हैं और बाकी आधा क्या है? गुजराती. बाकी आधा गुजराती है. So this comes from your Bengali roots. Exactly. Oh wow, this looks very interesting to me. क्या है? This is Shrikhand. Oh, it's Shrik, it's meetha. Yes, meetha. And this is Alicia's favorite, I guess. Yes. What is this? Noodles for her. Okay, I see some health stuff here. Yeah, moong sprouts. ये क्या है? This is coriander chutney, which was made for bhel. ये तो ऐसे strawberries चमक रही हैं जैसे किसी दुकान में पड़ी हैं. I love this color combination here. A lot of leftover. They had a party and guests loved the food, but still they had so much leftover. And I'm supposed to provide them solutions what to do with these. What do you think, my friends? आप फेसबुक पे मेरे साथ शेयर कर सकते हैं कि इन सब लेफ्टओवर्स के साथ आप क्या बनाएंगे. ऑन आवर फेसबुक पेज कवान किचन मेट, हैशटैग इज KKM2. आई नीड सम टाइम टू थिंक व्हाट आई एम गोइंग टू मेक विद ऑल दीज इंग्रेडिएंट्स. टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक. आप देखते रहे कुणाल के साथ कवान किचन मेट. Welcome back to Kawan Kitchen Mate. We would love to know what would you do with those leftovers. क्या आपने Facebook पे post किया है या नहीं? नहीं किया है तो अभी भी कर सकते हैं. फिलहाल मैं बताने वाला हूँ कि मैंने क्या क्या shortlist किया है इनके फ्रिज के ingredients और leftovers के साथ. Are you ready? Yes. भैया आपने तो मुझे बहुत सारी चीजें दी थी, पर हमने कुछ shortlisting की है जिससे हम बनाएंगे तीन dishes. एक, दो, तीन. ये मेरी तीन sets हैं. तो मैं बता नहीं रहा कि क्या मैंने बनाना है, but I will tell you what I shortlisted. ये याद है आपके sweet potatoes? Yes. इनका मैंने break के दौरान एक mashup बना लिया है आपका food processor use करके. This is exact the same sweet potato. I didn't add nothing, not even water, just आलू है ये. उसके बाद मैंने लिए आपकी pantry से थोड़े से काजू. Okay. उसका भी मैंने एक paste बना दिया है उसी food processor को use करते हुए. Then I got salt, pepper, some garlic paste and oil. This is the first dish. The second dish,
आपको याद होगा आपने बनाई थी एक बंगाली स्टाइल का था या क्या था? बंगाली स्टाइल का था। क्या था ये? बीट का सब्जी। बीट का सब्जी, यस। इसमें थोड़ा आलू भी था। राइट। उसको मैंने मैश कर दिया अपने हाथों से और थोड़े प्याज डाल दिए। ओके। दैट्स ऑल, नथिंग एल्स। और ये है आपका कॉर्न स्टार्च जो मुझे मिला आपकी पैंट्री से। इसका भी हम कुछ बनाने वाले हैं। ओके। द थर्ड डिश, आपने इतना बड़ा मुझे दाल दिया था, याद है? यस। दाल थोड़ी कम है, उसको भी मैंने एक ब्लेंडर, हैंड ब्लेंडर चला के थोड़ा सा मैशअप कर लिया है। वो जरूरी नहीं है बट मैंने कर लिया है, क्योंकि कई घरों में दाल पतली होती है तो जरूरी नहीं है, पर आपकी थोड़ी मोटी थी। आई डिड दैट। और निकाला थोड़ा बेसन आपकी पैंट्री से, द सेम कॉर्न स्टार्च। थोड़ी हींग मिल गई मुझे, आई लव हींग। और थोड़ा हरा धनिया और बची हुई ब्रेड के टुकड़े। अब आप सोचती रहिए कि मैं क्या करने वाला हूँ, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। यस, व्हाट डू यू थिंक सर तुषार? बढ़िया लगता है। आई कांट वेट टू ट्राई इट। राइट। ओके, सो लेट्स डिग इन इनटू आवर फर्स्ट डिश। द फर्स्ट डिश इज गोइंग टू बी अ वेरी हेल्दी स्वीट पोटैटो एंड रोस्टेड कैशू नट सूप। Oh, oh, interesting. Soup. I've never had a sweet potato soup. And it will also have roasted cashews too, because cashews will give the, that will be the thickening. जैसे हम क्रीम डालते हैं पोटैटो सूप में, आपके घर मुझे क्रीम नहीं मिली और मुझे थोड़ा लगा कि मैं आज एक डेयरी फ्री सूप बनाता हूँ, बिकॉज यू नो क्रीम इज अ कल्ट नाउडेज, लॉट ऑफ पीपल आर एलर्जिक टू डेयरी, सो दे आर अवॉइडिंग डेयरी, सो डेयरी फ्री स्वीट पोटैटो एंड रोस्टेड कैशो सूप। शुरुआत करेंगे हम तेल से। थोड़ा इसको रोस्ट करना है, पकाना है जिंजर और काजू को, ताकि जिंजर का कच्चा फ्लेवर निकल जाए। अब ये आपका सूप का बेस है। अब सूप क्या होता है? इट्स बेसिकली अ प्यूरी ऑफ अ वेजिटेबल एंड स्टॉक और वाटर। मुझे स्टॉक नहीं मिला, नो प्रॉब्लम, दैट इज द रीजन आई यूज लॉट ऑफ जिंजर टू गिव दैट फ्लेवर। अगर स्टॉक डालना है तो स्टॉक भी डाल सकते हैं। तुषार, यू लाइक सूप्स? हाँ, आई लव सूप्स। यू लव सूप्स? मुझे जिंजर भी बहुत पसंद है। जिंजर पसंद है, वेरी गुड। व्हाइल यू आर पुटिंग वाटर, आई एम गोना विस्क इट। ओके। लुक्स वेरी गुड। इसको गार्निश भी कर सकते हो, इसमें क्रूटॉन्स डालो, कुछ भी करो। और इट्स रियली हेल्दी। स्वीट पोटैटोज आर पोटैटोज बट दे आर अ वेरी हेल्दी वेजिटेबल। काजू से थोड़ा प्रोटीन आया, दूध इसमें है नहीं, क्रीम इसमें है नहीं। ये बबल्स देख रही हो? Yes. You should not have these bubbles. Okay. So you have to just reduce this. तुम्हारी कहानी क्या है? तुम कैसे आए इस कंट्री में? कैसे मिले? कैसे इतने सफल हुए? हाँ, मैं यहाँ आया था 1990 में। इंडिया से, बॉम्बे से स्टूडेंट, तो यहाँ पढ़ाई की। She came as a student in 98. Okay. And so we met through some common friends. So we were both in the States. I was in Atlanta then, and he was here. Okay. And so our common friends suggested, so we used to come for like for work to Atlanta, and then we used to kind of, you know, we hooked up a few times and we met a couple of times. So that's how we met, really. All right. And then kitna samay laga tumhare ko courtship se shaadi tak? About 9 months. Tushar was very persuasive. हाँ तो ठीक है ना। That's I don't remember that part. I would call it a go-getter. और इसी बातों में मेरा सूप भी बन गया है। The bubbles seem to be vanishing. एक बहुत important element मैंने इसमें डालना था, वो था black pepper, because remember your sweet potatoes flavor with black pepper आपने मुझे कहा था। I'm still going to maintain the personality of it, and that's why I'm adding a little more black pepper, because इसमें इतना पानी भी चला गया है तो balance करने के लिए। और थोड़ा सा नमक, because again you have added water. Give it a final stir and you're good to go. Ye hai mera tool for my second dish. I have this plate here and I am going to make you some kebabs. Ab soup ho gaya, ab kebab banenge. Aaj hum vegetarian rakh rahe hain pure meal ko, and I think you prefer being vegetarian. Right. Okay. So humne kya kiya hai, aapke jo beetroot ki sabzi thi, right, जिसमें आपने मस्टर्ड सीड्स डाले हुए थे, थोड़ा आलू भी डाला हुआ था, right, that helped actually. So the beetroot and आलू को हमने मैश कर दिया, थोड़ा मैंने प्याज डाल दिए इसमें, ये मेरा मैश है, और इससे मैंने बनानी है कबाब की टिक्कियाँ। These are gonna be pan fried kebabs. ऐसे एक टिक्की बनाई, इसमें आलू ऑलरेडी था,
So it's very easy to make it and it binds really, really well because it already has the potato. Right. Agar sirf wheat hote, to main shayad thoda ubla hua aloo ya breadcrumbs ya aisa koi binding starch dalta. Okay. But aapke usme already aloo the, to mujhe that was the best. So ye banaya and there you go. तो ये हमारी टिक्कियां तैयार हैं। इसको एक एक्स्ट्रा क्रंच देने के लिए मैंने थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च भी इस पे लगाना है। तो मैंने क्या किया? एक-एक टिक्की दोबारा ली, उस पे थोड़ा सा ऐसे कॉर्न स्टार्च। इससे क्या होता है? एक अच्छी सी आपकी क्रस्टी लेयर बन जाएगी, because कॉर्न स्टार्च makes everything crisp. So can you use something else? Like can you use breadcrumbs instead of the corn starch? Yes, you can use breadcrumbs. Yes, you can use breadcrumbs too. तो हमारी टिक्कियां अभी रेडी हैं, अब हम डालेंगे इसमें तेल। तेल मैंने गैस ऑन कर दिया था, तेल गर्म हो चुका है। तो हमारा तेल बिल्कुल परफेक्ट टेम्परेचर पे है। सो टेल मी मोर अबाउट योर लाइफ एंड योर हॉबीज। क्या क्या करते हो आप लोग जब तक मैं ये टिक्कियां फ्राई कर रहा हूँ? ये मेरी हॉबी है, आप अपनी हॉबीज के बारे में बात करें। हम ट्रैवल बहुत करते हैं। अच्छा। Every year we go try to take a couple of vacations. Last year December mein hum gaye the Puerto Rico aur Caribbean island cruise mein. Acha. Aur summer mein gaye the. We went to Europe in summer. Wow, where in Europe did you go? We went to Budapest. Ah, nice. Prague, Vienna, Switzerland. Aur aap chiffon ki saari pehen ke wahan pe dance bhi kar rahi the? Haan. And we also like are very busy with our community center. We kind of constantly are doing something which is activities geared towards kids. Good. So and what is the motivation for that? So it's my daughter who's 9 and I work at a school. Uh-huh. So that I see kids that need a lot every day because it's an urban school, urban district. So kids come from different socioeconomic backgrounds. So I see that they need so many different things and you can do whatever little you can do, just, you know, so I try to do that. That's one of my passions. Baaton hi baaton mein hamare kabab bhi ban gaye hain. So, isko hum That was our second dish, which was beet ke kebabs. Inke bache hue beet ki sabzi aur aloo ki sabzi se maine kebabs banaye. Thoda corn starch dal ke iski tikkiyan banayi gayi. Thode pyaaz bhi dal diye uske andar aur unko shallow fry kiya gaya hai. Great. I think it's time for a short break. Dosto, aapka kya vichar hai? How do you think I did with these leftovers? You please share with us on Facebook. Our Facebook is Kawan KitchenMate. Hashtag is KKM2. ब्रेक के बाद हमने अपनी तीसरी डिश भी बनानी है और अपनी वास्तु एक्सपर्ट से भी बातें करनी है। आई विल बी बैक, आप देखते रहें कुणाल के साथ कवान किचन मेट। वेलकम बैक टू कवान किचन मेट। मैं हूं आज मूर्सटाउन साउथ जर्सी में और हमने अब तक बनाई हैं दो बढ़िया बढ़िया डिशेस लेफ्टओवर्स के साथ। तो पहली जो डिश थी वो क्या था? सूप। किस चीज का बना हुआ था? स्वीट पोटैटो सूप। स्वीट पोटैटो एंड रोस्टेड कैशू का हमने बड़ा ही हेल्दी सूप बनाया। और जो दूसरी डिश थी वो थे कबाब जो बने थे फ्रॉम बीटन पोटैटो। यस, बिल्कुल इनकी तरह ही लग रहे थे वो, उनका आपका जो ड्रेस का कलर है वही है। Alright, अब हमारा टाइम आ गया है हमारी वास्तु एक्सपर्ट से बात करने का बिफोर वी मेक आवर थर्ड डिश। सो तुषार एंड अमृता, रेवा जी इज आवर वास्तु एक्सपर्ट बट अनफॉर्चुनेटली शी इज ट्रैवलिंग, शी इज नॉट अराउंड, बट थैंक्स टू टेक्नोलॉजी शी इज इन माई हैंड्स राइट हियर। लेट मी कनेक्ट टू हर वाया सैटेलाइट। देयर शी गोस। हाय रेवा जी। हेलो कुणाल जी, अमृता जी और तुषार। हेलो रेवा जी, बहुत ही अच्छा लग रहा है आपके साथ में इस समय मैं आकर सैटेलाइट पे आपके साथ हूँ। थैंक यू। सबसे पहले माफ़ी चाहती हूँ कि मैं आज आपके यहाँ विजिट नहीं कर पाई ड्यू टू माई बिजी स्केड्यूल, लेकिन फिर भी
आज के समय में साइंस इतनी तरक्की कर गई है कि हम लोग एक दूसरे को बहुत आसानी से देख सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी देख रही थी कि आपका घर का डायरेक्शन बहुत ही अच्छा है, इट इज़ फेसिंग टुवर्ड्स नॉर्थ। और अगर कोई भी घर या कोई बिजनेस प्लेस अकॉर्डिंग टू वास्तु प्रिंसिपल इफ इट फेसिस टुवर्ड्स द नॉर्थ इट ऑलवेज ब्रिंग्स प्रॉस्पेरिटी वेल्थ फेम नेम गुड हेल्थ एवरीथिंग। लेकिन तुषार जी इसके साथ ये भी तो देखेंगे कि अगर हमारा घर नॉर्थ फेसिंग है तो बाकी प्लेसमेंट्स रूम्स की कहाँ हैं ताकि हम पॉजिटिव एनर्जी ले सकें। वैसे ही मैं देख रही हूँ कि जो किचन की डायरेक्शन है वो थोड़ा गलत है। इट इज़ गुड कि वाइल कुकिंग यू आर फेसिंग टूवर्ड्स द ईस्ट डायरेक्शन, लेकिन आप पूरा ईस्ट की तरफ फेस नहीं कर रहे हैं। किचन की जो लोकेशन है वो थोड़ी सी आप डिग्री से हटकर आ रही है, यानी कि अगर खाना बनाते वक्त आप थोड़ा सा साउथ की तरफ ज़्यादा फेस कर रही हैं। बहुत ही इजी टिप मैं आपको देना चाहूँगी कि जब भी आप खाना बनाएं कोशिश करिए कि थोड़ा सा डायगनली खड़े हो जाएं और आप ईस्ट की तरफ फेस कर पाएं। किसी कारणवश अगर आप देखती हैं कि ये पॉसिबल नहीं है तो बहुत ही आसान काम है कि अगर आप अपने कुकिंग स्टोव के पास में रेड कैंडल का पेयर लगा देंगे तो वो भी फायर एलिमेंट को बैलेंस करेगा। जैसे ही फायर एलिमेंट बैलेंस होगा आपके घर में वीनस से रिलेटेड अगर कोई भी स्ट्रेस होगा या मनी से रिलेटेड वो अपने आप ख़त्म हो जाएगा। बहुत ही जल्दी किसी न किसी तरह से आपसे मिलूंगी जरूर। और कुणाल बहुत अच्छा लग रहा है आपको फिर अपने शो में एंजॉय करते हुए। थैंक्स टू ऑल ऑफ यू। यार रेवा जी थैंक यू, बाय बाय। थैंक यू रेवा जी। सो आर यू रेडी फॉर द थर्ड डिश? कांट वेट। ओके, I'm really curious what you're going to do with my dal and the bread. मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ ब्रेड पकोड़े, लेकिन ये थोड़े हेल्दी ब्रेड पकोड़े हैं। फ्राई हो रहे हैं, I agree, but I'm going to make it with dal. What do you think? It looks really nice. नहीं अब हो गया? आपके हिसाब से? I think so. ज़्यादा ज़िंदगी में ब्रेड पकोड़े बनाए होंगे मुझसे वैसे. Yeah. I think it's done. Okay. Okay, and this is your bread pakoda batter made with बची हुई दाल. So ये है अलीशा के लिए. So tell me, how do you like to spend time with your little daughter? अलीशा loves swimming. Oh really? तीनों को swimming का शौक है. We try to do a lot of like, you know, family stuff. We watch movies together or we'll listen to music together, the kind of music that she likes, which is different from what we've grown up with. Okay. So we pretty much know the music that she kind of listens to because we listen to it together. Oh. I think these are done, so I'm going to take them out. और बातों ही बातों में हमारी तीसरी डिश पूरी रेडी है, तैयार है। आई एम ट्राइंग टू मीट योर डॉटर एंड लेट्स गो फॉर द टेस्टिंग। व्हाट डू यू से? एब्सोल्युटली कांट वेट। लेट मी कॉल माय मॉम टू बिकॉज़ शी इज हियर विजिटिंग राइट नाउ। योर मॉम अलीशाज नानी? अलीशाज नानी, यस। ओह दैट विल बी वंडरफुल, मोर द मेरियर, कॉल हर ऑन। नमस्ते। मैं देख रहा था आप। हाँ, आप इतना अच्छा अच्छा कुछ बना रहा था, स्मेल ऊपर जा रहा था। राइट, तो फिर थोड़ा झांक के, ताक झांक तो होता ही है ना? ऑफ कोर्स, आपका घर है। क्या क्या बनाए आपने? बहुत कुछ बनाया है और हमारे साथ अलीशा भी है। हाउ आर यू फीलिंग? गुड। सो वी मेड लॉट्स ऑफ थिंग्स फॉर यू। तो नानी जी, लेट मी एक्सप्लेन यू गाइस व्हाट वी डिड। हमारे पास था बचा हुआ शकरकंदी, बचा हुआ स्वीट पोटैटो, उसका बनाया हमने सूप। उसमें थोड़ा रोस्टेड कैश्यू भी डाला, तो इसको नाम दिया गया है रोस्टेड कैश्यू एंड स्वीट पोटैटो सूप। ओके, यस। और दूसरी जो है ये है टिकिया, ये कबाब टाइप टिकिया है। ये बनाई गई है आपकी बची हुई चुकंदर की सब्जी से, बीट की रूट की सब्जी से। ओके, ये बनाई गई है, उसमें हमने थोड़ा प्याज डाला है। वो आपने बंगाली डिश को एकदम चेंज करके कुछ नया से बना दिया। हां, नया बस उसका रूप रंग चेंज हुआ है, टेस्ट बिल्कुल वही बंगाली जैसा ही है। अच्छा, टेस्ट करके देखना पड़ेगा। अभी वही देखेंगे। और ये ब्रेड पकोड़े जो बने हैं, देखने में नॉर्मल ब्रेड पकोड़े लग रहे हैं, ये बने हैं दाल से, बची हुई दाल से।
थोड़ा उसमें बेसन डाला फॉर कंसिस्टेंसी बट इट इज इट्स 90% दाल एंड 10% 15% बेसन. ओके गुड, इट्स मोर हेल्दी. गुड. सो अलीशा आई विल लेट यू स्टार्ट एंड आप भी डिग कीजिए और चखिए और मुझे बताइए. दोस्तों आपने देखा कैसे हमने इस घर के साथ बातें करी, इनके लिए खाना बनाया, वास्तु के बारे में जाना. I would love to know about your feedback and your recipes with these leftovers, and you can share with me on Facebook, Kawan KitchenMate. Hashtag is KKM2. Also, if you would like to be featured in one of our episodes, you can log on to KawanKitchenMate.com and send your entry in. अगले हफ्ते एक नए शहर में एक नए परिवार के साथ मिलेंगे. तब तक के लिए आज्ञा दीजिए. नमस्कार. And this was a great experience because now I know that I can be more creative. I was surprised. Maybe India mein jaake sabko bolungi je aisa chamatkar kiya tha wo log. I was really surprised and it was very tasty. So I like the idea of creating something from leftovers. By looking at the episodes of Kawan KitchenMate, you can really come up with creative ideas and learn something from them.